once again. मॉडिफिकेशन वर्ल्ड में आपका स्वागत है। और आज का जो वीडियो होने वाला है वो है एसी के ऊपर। एक्चुअली मेरा एसी बहुत प्रॉब्लम दे रहा है, बहुत अलग ही साउंड क्रिएट कर रहा है। मैं अभी आपको साउंड कैसे वो ठीक होगा मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले मैं आपको इसमें आ चुका हूँ कार के अंदर। मैं अभी आपको साउंड सुना देता हूँ कि कैसा साउंड आ रहा है। देखिए, जैसे कि फर्स्ट नंबर है, ये फर्स्ट नंबर पे आपको कुछ साइड से साउंड सुनाई नहीं देगा। मैं सेकंड भी सुनाता हूँ, देखिए, थर्ड, फोर्थ पे आप देख सकते हैं इस लेफ्ट साइड से कुछ आवाज़ें आ रही है। वो मैं आपको बता दूंगा कि कैसे सॉल्व होता है। और आगे का जो सब डैशबोर्ड है वो सब वाइब्रेट क्रिएट कर देते हैं। और मैं अभी आपको दिखा देता हूँ प्रॉब्लम क्या है। सबसे पहले आपको आ जाना अपने कार के लेफ्ट साइड में, और ये जो डैशबोर्ड है वो उसके नीचे आपको एक एसी ब्लोवर करके मिलेगा। वो कुछ इस तरीके का दिखता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। और इसमें 3 बोल्ट नट रहेंगे, एक इधर और एक इधर है। मैं अभी आपको क्लियर नहीं, मैं अभी आपको खोल के दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम इन तीनों नट को खोल। गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं एसी ब्लोवर बहुत ही ज़्यादा गंदा है और अंदर कचरा फंसा हुआ है। अगर आपके कार में भी ऐसा है तो आप इसे खोलिए, अच्छे से साफ़ कीजिए। मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे साफ़ होता है, और गीले कपड़े से साफ़ कर दीजिए। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से क्लीन हो चुका है, पहले से तो ज़्यादा ही बेहतर लग रहा है। तो चलिए अब हम इसे इंस्टॉल कर देते हैं। तो गाइस, इंस्टॉल करने के लिए देखिए, आप जैसे होल देख रहे हैं, आप सिंपली बस इसे, और ये जो पोर्शन है आपको इसे बस सिंपली रोटेट करके इसके अंदर फंसा देना है। ये देखिए बस, और आपको ये जो है इधर बस आपको नट लगा देना है। मैं अभी इसको इंस्टॉल कर देता हूँ। तो गाइस, ब्लोवर जैसे कि आप देख सकते हैं एकदम फिट हो चुका है। बस आपको ये जो सॉकेट है वो बस आपको इसके अंदर है ना कुछ इस तरीके से प्लग कर देना है। ये देखिए इंस्टॉल हो चुका है। मैं बस आपका जो यहाँ का डैशबोर्ड है वो कंप्लीट कर देता हूँ, और बस फिर मैं आपको साउंड सुना देता हूँ। तो भाई, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ का मैंने पूरा जो डैशबोर्ड था वो मैंने सब पूरा सेट कर दिया। मैं अभी आपको साउंड सुना देता हूँ। देखिए, जैसे ये फर्स्ट नंबर अभी बहुत ही अच्छा और क्लियर साउंड आ रहा है। पहले बहुत वाइब्रेशन था, और देखिए मैं अभी आपको और सुना देता हूँ। अभी जो खाली साउंड होगा वो जो विंड है वो खाली सिर्फ उसका ही आवाज़ रहेगा, बाकी सब पहले जैसा कोई वाइब्रेशन नहीं है। आवाज़ बहुत अच्छा हो चुका है। अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसी प्रॉब्लम है तो आप बस वो लेफ्ट साइड का ब्लोवर खोल के उससे साफ़ करके रिटर्न लगा दीजिए। अगर गाइस आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी रहेगी तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना।